दोस्तों नमस्कार। हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कपडाक रस के बारे में। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बातें करके देंगे। आप सभी हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखिए और ध्यान से देखिए, तभी आप सबको अच्छे से जानकारी मिल पाएगी। यह प्रोडक्ट किसमें काम आता है, आइए जानते हैं इसके बारे में। इसके पहले आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगेगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं कपडाक रस के बारे में। यह एस्लीपियस वेलनेस का प्रोडक्ट है और यह 200 ml का आता है और इसका MRP है 495 रुपये। आइए जानते हैं ये किस मर्ज में काम आता है। कपडाक इसके उपयोग में लेने से पुरानी खांसी, चाहे काली खांसी हो या खूनी खांसी हो, लाल खांसी हो, दोनों खांसी को जड़ से खत्म करता है। बलगम के साथ खांसी होना उसको भी खत्म करता है और टीबी के खतरे को कम करता है। वह टीबी में खांसी को भी जड़ से खत्म करता है। प्रोडक्ट को किस प्रकार से लिया जाता है, आइए जानते हैं इसके बारे में। 25 से 30 ml दिन में 2 बार खाना खाने के बाद लें। यह आयुर्वेद प्रोडक्ट है, इसमें परहेज करना अनिवार्य है। इसका परहेज मीठे पदार्थों का सेवन ना करें, तले हुए व भुने हुए पदार्थों का सेवन ना करें और अधिक भोजन ना लें। प्रतिदिन 4 से 6 लीटर पानी का सेवन अवश्य करें। जब भी यह दवा को लें इसके बोतल को अच्छे से हिला लीजिए, क्योंकि यह टोटल लिक्विड में आता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं। आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इससे हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।